इधर से ही उठा लेगा अपने को, ऊपर से ही, नीचे तो छोड़ो। मच्छर काट रहा है ना। हाँ इसको उखाड़ के ना मारेगा उधर से झाड़ू। झाड़ू पर कैमरा बंद करो। नहीं फ्लश नहीं डालना, बस फ्लश नहीं दिखाना। अपने में भी नहीं है फ्लश। फ्लैश बहुत बहुत रखता है। देख रहा है वो तिरछी नजरों से। आराम से नाला नाश्ते करेंगे।